সম্প্রতি সুকান্ত মজুমদার চ্যালেঞ্জ করেন তৃণমূলের সব সাংসদ লোকসভায় বাংলায় কথা বলতে পারবেন না এ বিষয়ে প্রতিক্রিয়া দিতে গিয়ে সোমবার সংসদের বর্ষাকালীন অধিবেশনে যোগ দিতে দিল্লি রওনা হওয়ার আগে তৃণমূলের সর্বভারতীয় সাধারণ সম্পাদক ও সাংসদ অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায় ঘোষণা করেন লোকসভায় অপারেশন সিন্দুর নিয়ে আলোচনার সময় তিনি বাংলাতেই বক্তব্য রাখবেন একই সঙ্গে যাদবপুরের সাংসদ সোহিনী ঘোষও বাংলায় বক্তব্য রাখবেন বলে জানিয়েছেন তিনি বাঙালির ভাষা ও পরিচিতির প্রশ্নে আর পিছিয়ে না আসার সংকল্প নিয়ে এগোচ্ছে তৃণমূল আগের বাহার সে কই আদমি আয়া হো আপা ঘর কুঁদকে মেরা ঘর নিয়ে আয়া ও বাংলাদেশ বর্ডার সে बॉर्डर होते हुए इंडिया में आया हो तो बॉर्डर का जिम्मेदार कौन है बीएसएफ है किसके अधीन है गृह मंत्रालय के अधीन है तो पहले अमित शाह डिजाइन करे बीएसएफ के चीफ डिजाइन करे आईबी के चीफ डिजाइन करे फिर ये सवाल उठाए भाई आप आप जो कह रहे हो वो तो सेल्फ कॉन्ट्रोडिक्टी है आप कह रहे हो बांग्लादेशी घुस गया तो घुसाया तो आपने ही है भाई ये तो ऐसा बात नहीं है कि बंगाल से बिहार चले गए या बंगाल से झारखंड चले गए या तो बॉर्डर्स हैं तो आए कैसे और मान लो बंगाल छोड़ दो आप पहलगाम में जो घटना हुआ वहां पे पुलिस सेंटर के अंडर है आपका बीएसएफ सेंटर के अंडर है ठीक है जम्मू एंड कश्मीर का स्टेटहूट अभी तक लौटा नहीं है तो पुलिस भी केंद्र के पास है और बीएसएफ भी केंद्र के पास है तो क्या कर लिया चार जो आतंकवादी पाकिस्तान होते हुए पहलगाम में आया पहलगाम कोई तो पाकिस्तान से सटा हुआ पाँच किलोमीटर के अंदर नहीं है तो बॉर्डर से सौ किलोमीटर दूर है कैसे आया और कैसे वापस गए बड़े बड़े बंदूकों के साथ तो पहले गृह मंत्री इस्तीफा दे बीएसएफ के जो डीजी है वो इस्तीफा दे इंटेलिजेंस ब्यूरो के जो चीफ है वो इस्तीफा दे फिर ये सवाल उठाए उनको शर्म आनी चाहिए कि बंगाल की बात नहीं है हर जगह हो रहा है जम्मू एंड कश्मीर कहाँ है और बंगाल कहाँ है देखो पाकिस्तान से आतंकवादी घुस रहे और मार के वापस जा रहे हैं मुझे हमें पता नहीं है कि वो कहां है वो किस जगह पे किस कोने में किस कहां पे जमीन में या आसमान में छुपे हुए हैं या हवा में मिल गए हैं किसी को पता नहीं है और तीन महीने से ज्यादा हो गया है। तो ये किसका व्यर्थता है किसका फेलियर है सेंट्रल गवर्नमेंट का है तो पहले आप इस्तीफा दो फिर ये सवाल की उंगली उठाओ ठीक है थैंक यू সম্প্রতি সুকান্ত মজুমদার চ্যালেঞ্জ করেন তৃণমূলের সব সাংসদ লোকসভায় বাংলায় কথা বলতে পারবেন না এ বিষয়ে প্রতিক্রিয়া দিতে গিয়ে সোমবার সংসদের বর্ষাকালীন অধিবেশনে যোগ দিতে দিল্লি রওনা হওয়ার আগে তৃণমূলের সর্বভারতীয় সাধারণ সম্পাদক ও সাংসদ অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায় ঘোষণা করেন লোকসভায় অপারেশন সিন্দুর নিয়ে আলোচনার সময় তিনি বাংলাতেই বক্তব্য রাখবেন একই সঙ্গে যাদবপুরের সাংসদ সোহিনী ঘোষও বাংলায় বক্তব্য রাখবেন বলে জানিয়েছেন তিনি বাঙালির ভাষা ও পরিচিতির প্রশ্নে আর পিছিয়ে না আসার সংকল্প নিয়ে এগোচ্ছে তৃণমূল